Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Little friends, today we are going to discuss short and long vowel sound of E. कल हमने पढ़ा था short and long vowel sound of A. उसमें आवाज़ आती थी ए की, ए, जैसे कि उसमें ऐट था ना, ए। इसमें आवाज़ आती है छोटे ई की और ए, छोटी सी आवाज़ आती है इसमें। तो लेट्स सी विद हेल्प ऑफ सम वर्ड्स। तो फर्स्ट वी सी मैन, ये देखें इसमें ई है और ई आवाज़ देता है ए की, ए छोटी सी आवाज़ देता है और आवाज़ देता है ए की, मैन। नेक्स्ट इज़ थन, इसमें भी ई है और ई बिल्कुल मैन की तरह ए की आवाज़ देता है, ए। नेक्स्ट इज़ पैट, एट, इसमें भी ए साउंड आती है, ये देखें पैट, एट। सो नेक्स्ट इज़ सेट में भी ई की आवाज़ आती है और आवाज़ कैसी आती है, शॉर्ट, जैसे कि ए साउंड आती है, ए साउंड आती है इसमें। नेक्स्ट इज़ बैट में भी ये देखें, ये बैट में ई है और ई आवाज़ देता है ए, इसमें ए साउंड आती है, ए। नेक्स्ट इज़ मैट में भी ई है और ये ए साउंड देता है, ए की आवाज़ आती है इसमें। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट इज़ बैड, ये देखें इसमें भी ई है और ई आवाज़ कैसी देता है, ए, इसमें ए साउंड आती है, ए साउंड। नेक्स्ट इज़ बैन में भी ई है, ये देखें, और ये आवाज़ कैसी देता है, ए की। इन सब की तरह इसमें भी ए साउंड आती है, ए साउंड। पहले कल हमने पढ़ा था ए का और ए में आवाज़ आती थी ए, इसमें ए साउंड आती है, ए। तो अगला है लॉन्ग साउंड ऑफ ई। पहले हमने पढ़ा शॉर्ट साउंड ऑफ ई, नेक्स्ट हम पढ़ रहे हैं लॉन्ग साउंड ऑफ ई। फर्स्ट वी सी, ये देखें इसमें ई आता है मगर ये आवाज़ कैसी देता है, ई, बीट, और इसमें ये साइलेंट है, ए, ये वाला ए साइलेंट है और हम आवाज़ सिर्फ ई की देते हैं मगर उसे लंबी करके देते हैं, जैसे कि ईट, बीट, ऐसा करके ऐसी आवाज़ देते हैं, ईट, बीट। तो नेक्स्ट इज़ मीट, ये देखें मीट में भी ई लंबी आवाज़ देता है और एक ई साइलेंट है, मीट, ईट, इसमें भी बिल्कुल बीट की तरह, ईट, मीट। सो नेक्स्ट इज़ कीप में भी ई है और ये ई साइलेंट है, जैसे कि ईप, ईप। सो नेक्स्ट इज़ सीट में भी ये देखें ई है और ये ए साइलेंट है, ये देखिए सीट, इसे हम पढ़ते हैं ई साउंड, ईट, सीट। सो नेक्स्ट इज़ मीन, ईन, इसमें भी ई है और ये लंबी आवाज़ देता है बिल्कुल, इसमें मैट था मगर ये ए साउंड देता था, इसमें है मीन, इसमें ई की आवाज़ आती है और ये साइलेंट है, ए इसमें साइलेंट है, मीट। सो नेक्स्ट इज़ टीन में ये देखें ई है मगर ये लंबी आवाज़ देता है बिल्कुल उन सब की तरह, ईन, टीन, और इसमें ये जो ई है ये साइलेंट वर्ड है, ये साइलेंट लेटर है। नेक्स्ट इज़ बीड, इसमें भी ई है और ये लंबी आवाज़ देता है, ए है और ये साइलेंट लेटर है, बीड, ईट, से लंबा करके पढ़ते हैं। सो नेक्स्ट इज़ बीन, ये देखें इसमें ई है और ये लंबी आवाज़ देता है और जो ए है ये साइलेंट है, इसे हम कैसे पढ़ते हैं, ई साउंड, उसमें ए साउंड आती थी ई की, इसमें ई, पूरा ई, इसे बीन। सो I hope you understood this lesson.
इट इज़ इनफ टुडे। आज के लिए इतना ही ठीक है। अल्लाह हाफिज़।